Hello everyone, I am Hafsa Khan and in this video we are going to study about HPLC, that is High Performance Liquid Chromatography. कहीं कहीं पर आपको High Pressure Liquid Chromatography भी देखने को मिल सकता है, but both are same, confused नहीं होना है हमें. Okay, now let's start. The principle behind HPLC involves the specific intermolecular interaction between the molecules of a sample and the packaging material define their time on column. ठीक है, हमारे जो इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन है मॉलिक्यूल और सैंपल के मॉलिक्यूल और पैकिंग मटेरियल के मॉलिक्यूल के बीच में, वो डिफाइन करता है कि कितने टाइम कॉलम में हमारा जो सैंपल है वो रुकेगा. ओके, सो देयरफॉर डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ अ सैंपल आर इल्यूटेड एट डिफरेंट टाइम्स एंड देयरफॉर द सेपरेशन ऑफ सैंपल इंग्रेडिएंट्स इज अचीव्ड. ये एक इंस्ट्रूमेंटेशन है. सबसे पहले क्या हो रहा है, यहाँ पे हमारा सॉल्वेंट रिजर्वर है, ठीक है, यहाँ पे आता है हमारा फिर डीगैसर, यहाँ पे हमारी जो गैस है वो रुक जाती है, फिर आता है पंप जो प्रेशर जनरेट करता है, यहाँ पे हमारा इंजेक्टर जिसमें हम हमारा सैंपल इंजेक्ट करते हैं बाय द हेल्प ऑफ दिस इंजेक्शन, फिर है हमारा कॉलम, कॉलम में होता है हमारा कॉलम ओवन है ये, और ये हमारा कॉलम है, ठीक है, यहाँ से जो हमारा वेस्ट है वो निकल जाता है और यहाँ से हमारे इलेक्ट्रिक सिग्नल रिसीव होते हैं टू डिटेक्टर, और डिटेक्ट हमारे सिग्नल डिटेक्ट करके हमें इलेक्ट्रोग्राम देता है एंड विच इज रिकॉर्डेड इन द रिकॉर्डर. ठीक है, तो सारे कॉम्पोनेंट्स हैं, दैट इज पंप, मिक्सिंग यूनिट, सॉल्वेंट डीगैसिंग, इंजेक्टर, कॉलम, डिटेक्टर एंड द रिकॉर्डर. सबसे पहले देखते हैं पंप. Pump is used to force a liquid that is called mobile phase through the liquid chromatography at a specific flow rate and it is expressed in milliliter per minute. It can be of three types, constant flow reciprocating pump, या फिर syringe type pump, या फिर pneumatic pump. Okay. Now next we have the mixing unit. Mixing unit is used to mix the solvent in different proportion and it pass through the column. The types of mixing unit are low pressure mixing chamber which uses helium for degassing solvents and high pressure mixing chamber that does not require helium for degassing the solvents. Next we have solvent degassing, when the solvents are pumped under high pressure gas bubbles are formed and they will interfere with the separation process and steady baseline and a shape of peak. Therefore, degassing is necessary. इसलिए हमारी जो degassing है वो important होती है क्योंकि gas bubbles को हटाना होता है हमें. Okay, इसके लिए अलग अलग techniques हैं, that is vacuum filtration, helium plugging और ultrasonification. आप लोग अगर चाहें तो इन techniques के बारे में एक एक लाइन लिख सकते हैं, उनके नेम से हमें पता चल रहा है, बट अगर इतना भी लिख देंगे तो इट विल बी सफिशियंट क्योंकि मेन आपके ये पॉइंट्स हैं जो आपको ऐड करने हैं. ओके, नेक्स्ट वी हैव इंजेक्टर. It is used to serve to introduce the liquid sample into the flow steer the melting mobile phase. Different types of injector are septum injector, stop flow injector or the rheodine injector. Next is column. It is the heart of chromatogram, matlab one of the most important part of the instrumentation aspect. Column length varies from 5 to 30 cm and the diameter varies from 2 mm to 30 cm. पार्टिकल साइज हमारा रहता है 1 micron to 20 micron. डिटेक्टर्स जो हम यूज करते हैं इन एचपीएलसी कैन बी यूवी डिटेक्टर और रिफ्रेक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर, फ्लोरीमेट्रिक डिटेक्टर या फिर कंडक्टिविटी डिटेक्टर्स. नाउ certain applications of this HPLC include the qualitative analysis, checking the impurity of compounds or further purification as well. Presence of impurities, quantitative analysis, isolation and identification of drugs, biopharmaceutical and pharmacokinetic studies, stability studies and purification. Okay, so these were the certain application of HPLC. हम इसको एक एक लाइन में एक्सप्लेन भी कर सकते हैं if you want, वरना इतना भी sufficient है. Now let's see certain chromatographic parameters of HPLC. The total amount of all peaks is known as chromatogram, as we all know. ये तो हर क्रोमेटोग्राफी के केस में है ही. ईच इंडिविजुअल पीक प्रोवाइड्स क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव इन्फॉर्मेशन ऑफ एनालाइट. हर जो पीक आती है उसमें वो हमें बताती है अबाउट एनालाइट के जो क्या क्या क्वालिटीज हैं, क्वांटिटेटिव या क्वालिटेटिव दोनों पैरामीटर्स हमें वो बताती है. ठीक है, अब इसमें आता है हमारा सबसे पहले डिले टाइम. टाइम विच इज रिक्वायर्ड फॉर अ नॉन रिटार्डेड कंपाउंड टू बी ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम इंजेक्शन साइट टू द डिटेक्टर यूनिट. वहां से लेकर इंजेक्शन साइट से लेकर डिटेक्टर यूनिट तक पहुंचते पहुंचते कितना टाइम लग रहा है इज नोन एज डिले टाइम, जिसको हम टी नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं. Next we have the retention time, that is represented by TR. It is a time which is required for a compound from the movement from the movement of injection until the movement of detection. Injection ke movement se lekar detection ke movement tak ka jo time hai wo hamara ho jayega detection time, retention time, kitni der tak ruk retain matlab rukna. Next is peak width. It is represented by W. It covers the period from the beginning of the signal slope until reaching the baseline after repeated drop in the detector signal.
नेक्स्ट इज द टेलिंग फैक्टर. इट इज रिप्रेजेंटेड बाय टी, कैपिटल टी. इट डिस्क्राइब द पीक सिमेट्री, दैट इज टू विच एक्सटेंट द शेप इज अप्रोक्सीमेटेड टू द परफेक्टली सिमेट्रिक गॉसियन कर्व. ओके, सो दिस इज द टेलिंग फैक्टर. नाउ लेट्स सी सर्टेन फैक्टर विच विल अफेक्ट द रिजोल्यूशन. रिजोल्यूशन ऑफ वॉट? रिजोल्यूशन ऑफ आर क्रोमेटोग्राम दैट वी आर रिसीविंग. ओके, सो द फैक्टर्स आर इंक्रीजिंग कॉलम लेंथ, डिक्रीजिंग पार्टिकल साइज, रिड्यूसिंग पीक टेलिंग, इंक्रीजिंग टेम्परेचर एंड रिड्यूसिंग द सिस्टम एक्स्ट्रा कॉलम वॉल्यूम. ओके, जो हमने अभी ऊपर पैरामीटर्स पढ़े उसी को ही, वही हमारे जो फैक्टर्स हो जाएंगे, जो एक हद तक वही होंगे, उसके अलावा भी दो तीन चीज़ें होंगी जो हमारे क्रोमेटोग्राम को इफेक्ट कर रही हैं.